प्रहर के प्रायोजक हैं श्री बालाजी फैशन, हर घर की पसंद। उम्र की ढलान पर अपनों ने एक वृद्ध महिला को पीटा, न्याय के लिए पहुंची आसनसोल दक्षिण थाना। मंत्री पद खोने वाले आसनसोल के सांसद बाबू सुप्रियो पर इशारों में आसनसोल आकर तंज कस गए प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दिलीप घोष। ड्राइवरों और खलासियों को बेहोश कर टैंकर उड़ाने वाले अंतर्राज्य गिरोह का आसनसोल दुर्गापुर पुलिस ने किया पर्दाफाश, 6 गिरफ्तार। आसनसोल कोर्ट मोड़ के वृंदावन स्वीट्स में भयंकर आग ने लोगों को दहशत में डाला। यह बूढ़ी औरत बहुत पीड़ित है। इस पर कथित तौर पर इतना अत्याचार हुआ है कि उसकी मदद के लिए एक मानव अधिकार संगठन के लोगों को बीच में आना पड़ा। अब यह आसनसोल साउथ थाने पहुंची है ताकि वह अपने बेटे के रिश्तेदारों के खिलाफ मामला दर्ज करा सके। दरअसल इस मंगलवार को जब वह थाने पहुंची तो उसके एक दिन पहले शाम को उसके बेटे के घर में बहुत हाई वोल्टेज ड्रामा हुआ। इस बूढ़ी मां को न्याय दिलाने के लिए मानव अधिकार संगठन के लोग पहुंचे थे। ये लोग उसके बेटे और उसके 2 सालों से बात करने के लिए पहुंचे थे, लेकिन यहां काफी बहसबाजी हुई, तर्क वितर्क हुआ। संगठन के लोगों का कहना है कि उनका बेटे और उनके साले माँ के नाम संपत्ति को अपने कब्जे में करना चाहते हैं, इसी कारण उसे प्रताड़ित किया जा रहा है। आरोप है कि यहाँ फिर से इस वृद्ध महिला के बेटे के सालों ने उसके चेहरे पर प्रहार किया, उसका एक दांत भी तोड़ दिया। আপনার ছেলের বৌমা বললো, বৌমার মা বললো মার মার। আচ্ছা, তা আপনাকে আপনাকে মারলো, মুখে মারলো আর মাথায় মারলো? আচ্ছা, রাতে নড়ে দিলে এই যাত্রা নেড়ে এই জায়গা দাঁতগুলো আমার এমনি করে মারলো, এক ঠাকুর আর মাথা। मंगलवार को इस वृद्ध महिला की नतनी उसे थाने लेकर पहुंची। उसने बताया कि उसकी नानी पर बहुत अत्याचार किया जा रहा है, उसे घर में मारा पीटा जाता है, इसलिए वे पुलिस के पास पहुंचे। दीदू का दीर्घ दिन अत्याचार करे और सालारा शाशुड़ी तारपर वो सबा मिले माने मामी तो मामा सेगुलो सपोर्ट करे, किछु प्रतिबाद करे ना। আর আমরা মানে আমাদের বাড়িতে বেশি সব বাড়িতে থাকে, এগুলো আমার মাসি সবার বাড়িতে একটু একটু থাকে। তারপরে আমরা এখানে পৌঁছে দিয়েছিলাম, প্রচণ্ড মারধর করেছে, গিয়ে পেটে লাত মেরেছে, মাথায় ঠেলে ফেলে মাথার টবের মধ্যে একটা লেগে ফুলে গেছে, দাঁত মেরে ভেঙে দিয়েছে, রক্ত বের করে দিয়েছে জিভ থেকে, হাত মচকে দিয়েছে, ঠিক আছে, ওর সারারা। আর মামার সামনে করেছে, আমরা যখন কালকে হিউম্যান রাইটের লোক নিয়ে গেছিলাম তার সামনে মেরে দাঁত ভেঙে দিয়েছে। এত বড় সংস্থা আমাদের সামনে যদি এই তাহলে আমাদের আর আরো কি করতে পারে? আপনারা কি চাইছেন? আর ইনি আর আমরা যখন থাকি না তখন এনার ছেলে আর ওনার সালারা এসে ধমকি দেয় যে আমরা ডায়েরি করে রাখবো, তোমাকে ফোন করে দিয়ে তোমার মেয়ে জামাই নাতনি আর নাত জামাইকে ফাঁসাবো, এটা ওনাকে সবসময় ধমকি দেয়। আর লেখা আছে ওদের কাছে অনেক কিছু, আমরা চাইছি এনার ছেলেকে এনার ভরণ পোষণ দিতে হবে, ইনি তো আর থাকবেন না ছেলের কাছে, ভয়ে যাবেন না। যে আমরা অল ইন্ডিয়া হিউম্যান রাইটস থেকে আমরা এসেছি আসানসোল, ওনার নাতনি আমাদের কাছে কমপ্লেন করে ওনার দিদি দীর্ঘদিন ধরে অনেক প্রবলেমের মধ্যে ছিল ছেলের কাছে, কালকে রাতের বেলায় প্রবলেমটা অনেকটাই বেশি হয়ে গেছিলো, মানে এটা দৃষ্টিকটুর বাইরে হয়ে গেছে যে প্রবলেম হয়েছিল, রীতিমতো ছেলে টর্চার করছিল। সেই জায়গায় আমাদের পুরো টিম অল ইন হিউম্যান রাইটস টিম আমরা পৌঁছাই, প্লাস ওনার ফ্যামিলি আমার সাথে গিয়ে ওখানে দেখি যে একটা কান্নাকাটি অবস্থায় জেঠিমা আছে, জেঠিমার নাম হচ্ছে মনিনা বিশ্বাস, জেঠিমার নাম, 88 বছর বয়স, বৃদ্ধা,
যেভাবে ওনার ছেলে টর্চার করছে আমাদের সঙ্গে, আমি টোটালটাই লাইভ ভিডিওতে আমি ছেড়েছি। লাইভ ভিডিওর মাধ্যমে প্রত্যেকটা মানুষ দেখেছে কাল যে জিনিসটা ঘটনাটা ঘটেছে। যে ঘটনাটা ঘটার মানে আমরা ভাবতে পারিনি যে একটা 88 বছরের বৃদ্ধাকে এইভাবে তার ছেলে, ছেলের বউ, এমনকি ছেলের দুই শালা এইভাবে অত্যাচার করবে, এমনকি শাশুড়ি মা শুদ্ধ। খারাপ লাগলো, কষ্ট লাগলো, আমাদের সামনেই সব কিছু হয়েছে। আমরা দেনেন্দিয়ার আর সহ্য করতে না পেরে আমরা বৃদ্ধ মহিন জেঠিমাকে আমরা ওখান থেকে রিকোভারি করে নিয়েছে আমরা রাত্রির বাড়িতে পাঠিয়ে। এবার তারপরে যখন আমরা বার করার তার কিছুক্ষণ মুহূর্ত আগে ওনার শালা, বড় শালা, ওনার মুখে থাপড় দিয়ে মারে, মুখে পেটে মেরেছে, মুখে মেরেছে, দেখুন দাঁতে দাঁত নড়ি দিয়েছে মেরে। এরকম জেঠিমার এত বয়স্ক মানুষকে আমরা আজকের ডেটে আসানসোল শহরের মুখে এইভাবে আমরা কখনো ভাবতে পারিনি এরকম জিনিসও হয়। এত ভালো জায়গা আসানসোল, সবাই নাম ডাকাছে, কিন্তু একটা সুস্থ পরিবারের মধ্যে এত বড় একটা ঘটনা যে ঘটে যাবে আমরা ভাবতে পারিনি কখনো। Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon. भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष मंगलवार को आसनसोल भाजपा जिला कार्यालय पहुंचे और जिला मंडल कमेटी के पदाधिकारियों के साथ बैठक की, जिसमें आने वाले नगर निगम चुनाव को लेकर चर्चा की गई। इस दौरान दिलीप घोष ने पार्टी नेताओं को निर्देश देते हुए कहा कि आसनसोल नगर निगम के 106 वार्डों में विधानसभा चुनाव में 66 वार्डों में भाजपा बढ़त बनाई थी। नगर निगम चुनाव तक इस बढ़त को बनाए रखना है, इसके लिए भाजपा कार्यकर्ता अभी से ही तैयारी शुरू कर दे। दुर्गापुर नगर निगम के 43 वार्डों में 23 वार्डों पर भाजपा जीत हासिल की थी। वहां किसी भी स्थिति में दुर्गापुर और आसनसोल नगर निगम पर भाजपा को वोट पर कब्जा करना है। बैठक के बाद प्रेस को संबोधित करते हुए दिलीप घोष ने बाबू सुप्रियो की मीटिंग में नहीं आने के प्रश्न पर कहा कि वह सांसद है, वह इस बैठक में आमंत्रित थे लेकिन किसी कारणवश नहीं पहुँचे। मैं जानता हूँ कि वह अधिक मीटिंग में भाग नहीं लेते हैं। সাংসদের আমন্ত্রিত আছেন কিন্তু এটা জেলার কমিটি, জেলা এবং মন্ডল স্তর পর্যন্ত সমস্ত কার্যকর্তারা হল ভর্তি সবাই আছেন। না, সব মিটিংয়ে থাকেন না, আমিও এসেছি অনেকবার, উনি সময় মতো থাকেন, থাকবেন, মন্ত্রিত্ব থেকে সব মুক্তি হয়েছেন, আসবেন, আমাদের সঙ্গেই কাজ করবেন। বাংলায় আবার জঙ্গি ধরা পড়লো, কি বলবেন? বাংলা হচ্ছে জঙ্গিদের গড়, সেফ শেল্টার। সারা ভারতবর্ষ থেকে তাড়া খেলে এখানেই আসে, বাংলাদেশ থেকে তাড়া খেলে এখানেই আসে, মিজোরাম মণিপুর থেকে তাড়া করলে, পাঞ্জাব থেকে তাড়া খেলে এখানেই আসে। দিদিমণি হচ্ছেন তাদের খুব আর মানে সবচেয়ে ভালো শেল্টার, কোথাও সমস্যা হলে দিদি বাড়ি চলে এসে কোনো প্রবলেম হবে না। আমাকে অনেকে ফলো করে, কী বলবো, ফলো কে কাউকে করতেই পারে, টুইটারে ফলো করা ভালো, অন্যরকম ফলো না করাই ভালো। এটা আমি বলতে পারবো না, আমাকে ডাকা হয়েছে, আমি জিজ্ঞেস করবো, ঠিক আছে, আর কোনো বিষয় হয়ে গেছে। आसनसोल दक्षिण थाना क्षेत्र के वृंदावन नामक एक मिठाई दुकान में आग लग गई, जिसके कारण दुकान का एक कर्मचारी जल गया। खबर पाकर एक दमकल इंजन घटनास्थल पर पहुंचा और घंटों मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। इधर आग से झुलसे कर्मचारी 19 वर्षीय बंटी चटराज को आसनसोल जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां वह इलाजरत है। कुछ स्थानीय युवकों ने दुकान मालिक और उनके कर्मचारी पर यह आरोप लगाया कि वे गैस का उपयोग करते हैं, लेकिन फायर ब्रिगेड का उनके पास परमिशन नहीं है, इसके चलते बड़ी दुर्घटना हो सकती थी। इसको लेकर स्थानीय कुछ लोगों ने दुकान के कर्मचारियों के साथ धक्का मुक्की की। बाद में पूर्व पार्षद बबीता दास ने मामले में हस्तक्षेप किया, तब जाकर लोग शांत हुए। वहीं घायल कर्मचारी बंटी राज के भाई पार्थो चटराज ने कहा कि उसका भाई इस हादसे में जल गया है, उसकी उचित इलाज करवाई जाए। भाई ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है, जब उन्होंने क्यों बोला ना ठीक नहीं कौन से, আমি একটা কথা বলে দিচ্ছি যে আমার ভাই দিকে হয়ে যায়, আমি তার পরিণাম কিন্তু কাউকে ছেড়ে কথা বলবো না, পুলিশ মুলিশ কাউকে মানবো না। আমার ভাই অন্য কাউকে যাবে না। না না, কি হয়েছিল শুনলেন? কি হয়েছে শুনলাম, এখানে গ্যাস সিলিন্ডার ইয়ে হয়েছে,
সেটাই এসে শুনলাম দুর্গ আমার অন্য লোকেকে ফোন করলো যে এরকম ব্যাপার পুড়ে গেছে, গ্যাস সিলিন্ডার ব্লাস্ট হয়েছিল, গ্যাসেই হয়েছে যা শুনলাম। घटना के संबंध में पूर्व पार्षद बबीता दास ने बताया कि उन्हें फोन पर सूचना मिली कि वृंदावन मिठाई दुकान में आग लग गया है, दुकान का एक कर्मचारी भी आग में झुलस गया है। सूचना मिलते ही उन्होंने फायर ब्रिगेड को सूचना दी, साथ ही पुलिस को भी इस घटना के बारे में बताई। ঘটনা দেখুন, আমি তো স্পটে ছিলাম না যখন হয়েছিল, আমি এখান থেকে খবর পাই, সঙ্গে সঙ্গে অ্যাম্বুলেন্স পাঠাই, ফায়ার ব্রিগেডকে পাঠাই এখানে। ফায়ার ব্রিগেড এখানে জানতে পারি একজন স্টাফ আর কি অ্যাক্সিডেন্টে হঠাৎ করে তার লেগেছে। কোন দোকানে আগুন লেগেছে? তারপর স্টাফ কেমন আছে? স্টাফের খবর আমি জানি, প্রসেনজিৎ মন্ডল দেখছেন, আমরা যাচ্ছি এবার দেখতে, স্টাফটাকে এবার দেখতেই যাচ্ছি। বার্ন হয়েছে কত বলছে হসপিটাল থেকে বলেছে 9%, মানে তবু একবার নিজের চোখে দেখে আসি আমরা, তাহলে বুঝতে পারবো কেমন অবস্থা আছে। আগে ওকে বাঁচানো হোক, তারপরে বাকি দেখা যাবে। আর এদের তো সব পুরো টুড়েই গেছে না, তো এই যে সিলিন্ডার রেখে ব্যবসা করছে, যেই করুক না কেন আগে গ্যাস মানে আগুন থেকে বাঁচার জন্য যে দরকার, কর্পোরেশনের মেন সমস্ত দোকানেই দেখা দরকার যে কোথায় কোথায় এরকম হচ্ছে আর ফায়ারের ঠিকঠাক সিস্টেম আছে না। এই যে অর্ধেক দোকানে এখন দেখা যায় যে ফায়ার ডিস্টিংশন থাকে না, এইভাবে বন্ধ করা আছে, সেগুলো কি আপনারা স্টেপ নেবেন? কর্পোরেশন থেকে আমি প্রশাসক যিনি আছেন অ্যাডমিনিস্ট্রেটর অমরদার সাথে কথা বলবো, আমার চ্যাটার্জি মহাশয়ের সাথে কালকে কথা বলা হবে। दुकान मालिक किशन अग्रवाल ने कहा कि उनके पास फायर ब्रिगेड का भी परमिशन है और नगर निगम का लाइसेंस भी है। आग कैसे लगी वह नहीं बता सकते क्योंकि घटना के समय वह दुकान में उपस्थित नहीं थे। इधर पुलिस भी आग लगने के कारणों की जांच कर रही है, आग गैस सिलेंडर के कारण लगी या अन्य कारणों से आग लगी। परमिशन नहीं अच्छे तो फायर हमारे কাছে এটাও আছে, আমাদের ফায়ার এক্সটিংউশার আছে, পারমিশন আছে যে আপনি এই জায়গার মধ্যে দোকান লাগাতে পারেন। আগুন নেবার প্লিজ ফায়ার দাদা, তো আমি বলতে পারবো না, আমার ছোট ভাইপো ওই বলতে পারবে, দেখে ওই দেখে ওই জন্য বলতে পারবো, আমি বনপুর দোকানটা দেখি। আচ্ছা, এই জন্য আমি বলতে পারবো না সেটা, আপনার নাম কি? আমার নাম কিষান আগরওয়াল। আর দোকানে যে স্টাফ যে ইয়ে লেগেছে আহত হয়েছে তার নাম? ও বাচ্চা আছে ভাই, কেন নাম ওস্কার? কত বাচ্চা? ওই একটু বাচ্চা, ওই 18-19 সাল, 18-19 সাল, 14-15 সাল, না না 14-15 কা কই নি, 18-19 সাল কা হ্যায়। आसुसो सिर्पांचल के चानामोर स्थित प्रतिष्ठित अंग्रेजी माध्यम के आसुसो नॉर्थ पॉइंट स्कूल में 2021 के लिए प्रवेश जारी है। नर्सरी से क्लास 9वीं और 11वीं के लिए प्रवेश खुला है। ऑनलाइन नामांकन की भी सुविधा, स्कूल में सारी आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध हैं। एयर कंडीशन कंप्यूटर लैब, एयर कंडीशन ऑडिटोरियम, स्विमिंग पूल, पूरे स्कूल कैंपस में CCTV निगरानी, स्कूल ट्रांसपोर्ट की भी सुविधा। संपर्क करें आसुसो नॉर्थ पॉइंट स्कूल में। नए एक्सक्लूसिव ड्रेसों के साथ फुल्ली सैनिटाइज और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए श्री बालाजी फैशन आपका स्वागत करता है। वाजिब दरों पर फैंसी साड़ी सहित अन्य ड्रेसों की खरीदारी करें। आज ही आए बालाजी फैशन, हर घर की पसंद, GT रोड ऑपोजिट सुभाष इंस्टीट्यूट, आसनसोल। नमस्कार, हम लोग COVID-19 के लेके फुल सैनिटाइज करके स्टोर फिर से ओपन किए हैं। आप लोग हमारे यहाँ आइए, साड़ी सूट लहंगा के लुत्फ उठाइए और हमारे ये सारे वेडिंग कलेक्शन भी अवेलेबल है। आसनसोल दुर्गापुर कमिश्नरेट पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने टैंकर हाईजेक करने वाले दो अंतर्राज्यीय गिरोहों का पर्दाफाश किया है। अब तक इस मामले में 6 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। इसकी जानकारी देने के लिए मंगलवार को आसनसोल दुर्गापुर पुलिस कमिश्नरेट के DC सेंट्रल डॉक्टर कुलदीप SS और ADC SB सौभिक सेन गुप्ता ने पत्रकारों को जानकारी देते हुए कहा कि 4 जुलाई को आसनसोल उत्तर थाना क्षेत्र के गारुई मोड़ से एक तेल का टैंकर हाईजेक किया गया था। 10 जुलाई से इस केस का इन्वेस्टिगेशन शुरू किया गया। इस मामले को स्वयं पुलिस कमिश्नर अजय कुमार ठाकुर इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। उन्होंने पहले पता लगाया कि यह छोटा गैंग का कार्य नहीं हो सकता है, इसमें जरूर कोई बड़ा गैंग शामिल है। इस आधार पर उन्होंने पहले पता किया कि ऐसे मामले के संबंध में कहां-कहां केस दर्ज हुए हैं। इसमें पता चला कि पूर्व बर्धमान जिले में ऐसे मामले में 2 व्यक्ति जेल में बंद है। उनसे पूछताछ के बाद जब खोजबीन शुरू हुई तो पता चला ऐसे काम 2 गैंग कर रहे हैं। ये लोग योजनाबद्ध तरीके से टैंकर का हाईजेक करते थे। ये लोग 22 चक्का वाली गाड़ी को अपना शिकार बनाते थे। ऐसी गाड़ी को वे लोग ट्रक से पीछा करते थे। जब टैंकर के चालक खाने के लिए किसी ढाबे पर अपना गाड़ी खड़ा करता था तो ये लोग ट्रक को टैंकर के आगे पीछे लगा देते थे।
वहां से जब टैंकर आगे बढ़ता था तो इनका ट्रक आगे पीछे रहता था। बीच रास्ते में ट्रैक्टर को रुकवाकर उसके ड्राइवर खलासी को बेहोश कर बांध कर फेंक देते थे और उसके बाद टैंकर लेकर ये लोग आगे बढ़ते थे। फिर दूसरे गिरोह के लोग उस टैंकर को लेकर आगे निकल जाते थे और ट्रक वापस चला आता था। इसी तरीके से आसनसोल उत्तर थाना क्षेत्र में टैंकर अपहरण किया गया। पुलिस अब तक इस मामले में 6 लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। इसमें बिहार, बंगाल, झारखंड सहित कई राज्यों के लोग शामिल है। इस गैंग का संचालन असम से परमजीत सिंह करता है। और ये तो इंटरस्टेट गैंग आती तो एनआर वाले जो मोटिव ऑपरेंट है हमारे एडीसी उनसे अपना के तो वो ही आती कि ड्राइवर से फलाती से नहीं है अलादा स्टेट को अलादा स्टेट से ड्रॉप कर देती। तो जो बीच में जो टाइम है 5-6 दिन का तो एनआर बोलते केस FIR रजिस्टर हो गए ना तो इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो गए ना वो जो टाइम पावा जाते वो टाइम है टाइम और बोलते वो टैंकर वहाँ हुई वो डिस्पोज कर देती। अभी हिंदी से अपना के ब्रीफ करूँ ये जो केस है एक ऑयल इंटरस्टेट ऑयल टैंकर हाईजैकिंग केस तो इसमें जो है अभी हमारे पास जो है 2 गैंग सक्रिय है इसका हमको पता चला है। एक गैंग जिसका हमने बर्च किया है वो आपके सामने जो आपने फोटो निकाला है जो फोटो पड़े हैं इसी गैंग के हैं और दूसरा जो गैंग है उसके डिटेल्स में हम आपके साथ शेयर कर देंगे। तो इसमें जो है जो जिस्ट ऑफ द केस है वो इस प्रकार था कि 4 तारीख को अराउंड 10-10:30 के बीच में NH2 पे आसनसोल नॉर्थ CS के अंदर जो एरिया है वहाँ से एक ऑयल टैंकर हाईजैक हुआ था जिसमें कॉर ऑयल था। तो उसको उसके बाद जो है इस पर 10 तारीख को इसमें केस लॉन्च हुआ था तो 10 तारीख के बाद इसमें इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ था। तो ये हो गया जिस्ट ऑफ द केस। फिर इस गैंग का मोटिव ऑपरेटिव बता दो इसमें इन्होंने मतलब सिंपल जो है यूज किया था जैसे कि कोई टैंकर ऑयल टैंकर अगर जा रहा है स्पेसिफिकली इडिबल ऑयल कोई भी हो इडिबल ऑयल का बड़ा टैंकर 22 चक्का वाला जो रहता है उसी को टारगेट करते थे। जो जैसे ही दिखता था उसको फॉलो कर देते और जैसे ही वो गाड़ी कहीं ढाबे पे भी खाना खाने के लिए रुक जाए उसको एक बार देखते थे कि वेदर द टैंकर इज फुल और नॉट। तो एक बार थोड़ा स्मेल भी आता है तो उससे पता चल जाता है कि इसमें कौन सा ऑयल हो सकता है। उसके बाद मोटा मोटी 2 गाड़ी जो है उसको फॉलो करता है। हमारे केस में जो है 12 चक्के का एक टैंकर था और एक ट्रक था तो आगे जाके एक ट्रक रुक जाता है पीछे रुक जाता है बीच में इसको रोक के ड्राइवर को ओवरपावर करते हैं। तो ड्राइवर को ओवरपावर करने के बाद ड्रग दिया जाता है ड्रग मतलब इस केस में 81 mg का टैबलेट दिया था। और उसके बाद जो है अलग अलग टीम बना के एक टीम टैंकर ले जाके आगे ड्रॉप कर देता था एक अपना जो एक ट्रक था उसके साथ वो निकल जाते थे और जो तीसरा ट्रक होता था या तीसरा गाड़ी होता है उसमें ड्राइवर खलासी को बिठा के किसी दूर जगह में जाके छोड़ देते थे ताकि इस केस में डिले हो जाए। अब आते हैं इस केस में जैसे कि केस रजिस्टर हुआ था उसके बाद जो है बहुत ही कम हिंट था तो हिंट भी बहुत कम था और ज़्यादा कुछ इनपुट भी नहीं था लेकिन जो है उसके बाद जो है हमारे सिपी सर ने इस केस को थोड़ा स्टडी किया उसके बाद सर को कुछ पैटर्न लगा इसमें कि हो सकता है कि इसमें किसी एक गैंग का नहीं किसी बड़े गैंग का इसमें हाथ हो सकता है। इसलिए सीपी सर ने जो है इंस्ट्रक्ट किया था कि बाकी किसी जगह पे इस तरह के केसेस रजिस्टर हुए या नहीं हुए इस तरह के केसेस में जो है पूर्व वर्धमान में इमरान और बसंत जयसवाल। Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon. माकपा के एक प्रतिनिधि मंडल वरिष्ठ नेता पार्थ मुखर्जी के नेतृत्व में मंगलवार को आसनसोल नगर निगम के प्रशासक अमरनाथ चटर्जी को 4 सूत्री मांगों का एक ज्ञापन सौंपा जिसमें आसनसोल रेलपार स्थित स्वास्थ्य केंद्रों में स्वास्थ्य सुविधा को बेहतर करने गारुई नदी की सफाई करने राशन कार्ड को आधार कार्ड से जोड़ने की मांग की गई। ज्ञापन सौंपने के बाद माकपा नेता पार्थ मुखर्जी ने बताया कि निगम प्रशासक के साथ सकारात्मक बातें हुई उन्होंने 3 मांगों को जल्द पूरा करने का आश्वासन दिया लेकिन राशन कार्ड को आधार कार्ड से जोड़ने के मामले में उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार के लचीलापन रवैया के कारण इस कार्य में अड़चन आ रहा है इसलिए इस कार्य में देरी होगी। हॉस्पिटल का रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए पूर्णांग हॉस्पिटल बनाने के लिए हमका मांग था रेलपार एरिया नहीं है हम लोग एक साथ इकट्ठा होकर हमको बात किया हमारा एडमिनिस्ट्रेटर के साथ पॉजिटिव मूड के बारे में वो बताया हम लोग को कल टॉप लेवल मीटिंग होने वाला है उसके बाद उसका चर्चा होने वाला है ठीक है। ये पहले मांग नहीं है
स्टार्ट क्लीनिंग प्रोसेस ऑफ द गारुई रिवर क्लीनिंग के बारे में हमको चर्चा किया। तो यार जो नियम आछे रूल ऑफ लॉ जो रिवर कन्स्ट्रक्शन बारे में हम लोग जो लोग विशेषज्ञ आछे तादेर संगे कथा बोले एटाके करार चेष्टा करते हबे। उनी सेटा एकमत होयेछेन सहमत होयेछेन। अरेंज ए कैम्प फॉर लिंकेज रेशन कार्ड एंड आधार कार्ड स्पेसिफिक कैम्प रेलपर एरिया में करने के लिए उन्हें सपोर्ट किया कि उन्हें बात करेगा डीएम के साथ कल उस मीटिंग में फैसला हो जाएगा। ये बात किया और डैमेज रोड हैज बीन स्टार्टेड रिपेयर एज सून एज पॉसिबल रेलपर दीपक पुजो बा तार आगे व्हाट्सएप पर यही काजटा रेलपर अंचले जेखने जतटुकु आछे सेटुकु करार कथा तिनि एसे जेखने बोलेछेन। ये चारटे पजिटिवली ओनार अन्सार होच्छे आमादेर एसेछे। उन्नी आमादेरके अनुरोध करेछेन जे रेलपर एलाका जुड़े आमरा जाते कैम्पेनटा करते पारी आमरा जेन होच्छे दाड़ाते पारी সেটা হচ্ছে যে আমরা করব এবং একসাথেই আমরা সেটা করার চেষ্টা করব যাতে ফর দ্য সেক অফ দ্য পিপল মানুষের স্বার্থে যেটুকু হেলথ কন্ডিশন নিয়ে যে আলোচনা করা দরকার সেটা করা দরকার। আর থার্ড ওয়েভ বিফোর কোভিড যা বিশেষজ্ঞরা বলছেন তার পূর্বে পরিকাঠামো তৈরি করার জন্য কর্পোরেশনকে একটা উচ্চ পর্যায়ে মিটিং করার জন্য আমরা অনুরোধ করছি। ডিমান্ড নিয়ে আমাদের অলরেডি মানুষজন লেগে আছে, আমাদের লোকেরা খুব চেষ্টা করছে, কর্পোরেশন চেষ্টা করছে, আমাদের সরকারও চেষ্টা করছে। আপনারা সবাই জানেন যে কিছুদিনের জন্য কর্পোরেশনে কয়েকজন মানুষের জন্য একটু মানুষের আসানসোল বাসের একটু অসুবিধা হয়ে গেছিলো, যার জন্য ওই আমাদের যেটা আরসিএইচএস হেলথ সেন্টার ছিল আমাদের রেলপারে সেটা বন্ধ হয়ে যায়। আমরা সেটাকে চাইছি তাড়াতাড়ি সেটাকে চালু করতে। আমার সঙ্গে মন্ত্রী গতকালই কথা হয়েছে এবং ওখানকার যারা আমাদের লোকাল লোক আছে তারাও আমাদের বারবার বলছে যে ওটাকে চালু করার কথা এবং আমরা তার জন্য ওখানে চেষ্টা করছি। আমরা ওখানে আপনার যেটা আমাদের অ্যাম্বুলেন্সটা দেওয়া আছে বড় অ্যাম্বুলেন্সটা, সেই অ্যাম্বুলেন্সটাকে ওরা ফাংশনিং করতে পারছে না। আমরা ওইখানে অক্সিজেন সিলিন্ডার পাঠিয়েছি, অক্সিজেন কন্টেইনার পাঠিয়েছি ওখানকার লোক এলাকার লোকের জন্য আমরা চেষ্টা এবং আমরা টেন্ডারও করেছি কিছু জিনিসের জন্য ওখানকার, সেই টেন্ডারও হয়ে গেছে। সেই টেন্ডার প্রসেসের মধ্যেখান দিয়ে আমরা খুব সত্য এটাকে শুরু করব। গাড়ুই নদী নিয়ে ওনারা রেপুটেশন দিয়েছেন, গাড়ুই নদীর কাজ আমরা শুরু করেছিলাম কিন্তু আনফরচুনেটলি এত বৃষ্টি আরম্ভ হয়ে গেল যার জন্য আমাদের জেসিপি তুলে নিতে বাধ্য হলাম আমরা। आसनसोल रेल मंडल के डीआरएम सुमित सरकार के सक्रिय नेतृत्व में आसनसोल मंडल ने अपनी विकास यात्रा जारी रखी है। पूर्व रेलवे के आसनसोल मंडल के क्षेत्र अधिकार के अंतर्गत ऐतिहासिक, भौगोलिक और वित्तीय आधार पर सुप्रसिद्ध स्थलों को दर्शाती एक काफी टेबल पुस्तिका का अनावरण आज अर्थात 13/7/2021 को हुआ, जो इसी दिशा में एक छोटा सा प्रयास है। इस पुस्तिका में सभी अनसुनी कहानियों को जगह मिली है जो इस पुस्तक को पुस्तक प्रेमियों और पर्यटन रसिकों के लिए रमणीय ये पाठ सामग्री युक्त बनाती है। आसनसोल रेल विरासती विद्यालय, धार्मिक स्थल, पार्क, उद्योग धंधे, विरासती संस्थान, पश्चिम बंगाल के पहले व्यापारिक घरानों, संगठन, वाणिज्य क्षेत्रों से संबंधित प्रत्येक भवन स्थलों के बारे में संक्षिप्त और महत्वपूर्ण जानकारी इस पुस्तक में रंगीन चित्रों के साथ दी गई है। मंडलों का यह उद्देश्य है कि वे अपने मंडल के अंतर्गत पड़ने वाले रेलवे और गैर रेलवे के आकर्षक पर्यटन स्थलों के बारे में पूरी जानकारी दे। आसनसोल और इसके आसपास के निवासियों के साथ साथ पश्चिम बंगाल, बिहार और झारखंड के विरासती स्थलों की जानकारियों से यह काफी टेबल बुक परिपूर्ण है। इस महत्वपूर्ण अवसर पर अपर मंडल रेल प्रबंधक एम के मीना, सभी शाखा अधिकारियों तथा इस काफी टेबल बुक की रचना में सृजनात्मक योगदान करने वाले सभी व्यक्तियों के साथ उपस्थित थे। আসানসোল ডিভিশনের ওপর, ইউজুয়ালি আসানসোল ডিভিশন বলতে শুধু রেলের ওপর নয়, আমরা নন রেলওয়ের ওপরও আমরা এটা বানিয়েছি। নন রেলওয়ে যা এখানে আসানসোলে যে যে হেরিটেজ সাইটস আছে, প্লেসেস অফ ইন্টারেস্ট আছে, বানপুরে কি আছে, মাইথনে কি আছে, গিরিডিতে কি আছে, বৈদ্যনাথামে কি আছে, একদম এন পর্যন্ত আসানসোল ডিভিশন থেকে, তো রেলওয়ে নন রেলওয়ে সব হেরিটেজ সাইটস, প্লেসেস অফ ইন্টারেস্ট আমরা তুলে ধরেছি ওই বইটার মাধ্যমে। এবং আমরা অনেক ইনফরমেশন আমরা হেল্প পেয়েছি সিটিজেন্স অফ আসানসোল থেকে, প্রিন্সিপালস অফ দ্য স্কুলস, যারা হেরিটেজ স্কুলস, এখানে আমাদের চারটে স্কুলস আছে, লরেটো, সেন্ট প্যাট্রিক্স, এজি চার্চ, ভিনসেন্ট, চারটে স্কুলেরও এই হিস্ট্রি এর মধ্যে রাখা আছে এবং তারাও কন্ট্রিবিউট করেছে। আমাদের কিছু ইন্সপেক্টর্স, কিছু স্টাফ, কিছু টিচার্স এর মধ্যে আমাদেরকে অ্যাসিস্ট করেছে।